दोस्तों, क्या आपने कभी नोटिस किया है कि कई लोगों को रात को सोते समय खर्राटे आते हैं? तो आखिर ऐसा क्यों होता है? दरअसल दोस्तों, खर्राटे आने का कारण सांस के रास्ते में अवरोध का होना है। जब हमारे शरीर में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ जाती है और ऑक्सीजन की मात्रा कम हो जाती है, तो हमें सोते समय अधिक ऑक्सीजन लेने की आवश्यकता होती है। इसी ऑक्सीजन की पूर्ति के लिए हम सोते समय अधिक ऑक्सीजन लेने की कोशिश करते हैं, लेकिन रास्ते में अवरोध होने के कारण हमें सांस लेने में दिक्कत होने लगती है। इसी कारण हमें खर्राटे आते हैं। दोस्तों, यह बीमारी मोटापा के होने के भी कारण हो सकता है।